Hello children, I hope you are doing well. In this video we are going to learn letter L. आज के इस वीडियो में हम लेटर L पढ़ेंगे, साथ में इसका साउंड पढ़ेंगे। यह लेटर L है और इसका साउंड होता है आप भी बोल के देखिए मेरे साथ। लायन, लीफ, lamp, ladder, lock, lollipop। आइए अब हम इसको लिख के देखते हैं कि L कैसे लिखते हैं। स्टैंडिंग लाइन और स्लीपिंग लाइन।